हेलो दोस्तों, पाइनियर टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज देखिए टाइपिंग का हमारा तीसरा दिन है। तीसरे दिन क्या सीखेंगे आप? तीसरे दिन हम अब सीखेंगे, आज बताएंगे आपको अपर रो से टाइप करना। अपर रो मतलब कि देखिए ये हमारा की है, कीबोर्ड है और इस पर हमारा ये जो की है ये अपर रो की है। तो इस पर हम आपको बताएंगे QWERT स्पेस और इधर से POIUY। देखिए ऐसे करके फिंगर रखना है, QWERT स्पेस POIUY स्पेस QWERT स्पेस POIUY। तो फिंगर देखिए ऐसे करके होम अपर रो पे रखिए और टाइप करते रहिए। इसको ऐसे करके टाइप करिए। पहले देखिए हम फिंगर पर वर्ड तो पहले याद करेंगे, तभी तो फिर हम होम रो से मिलावट लिखेंगे। अगर हम यही रखे रहेंगे, पहले हमें फिंगर पर वर्ड याद करना है कि किस फिंगर पर कौन सा वर्ड आ रहा है। तो देखिए पहले हम अब होम रो हो गया हमारा, होम रो से पहले वर्ड लिखे हैं फिर मिलावट लिखे दूसरे दिन। आज तीसरा दिन हमारा है। तीसरे दिन में हम सीखेंगे अपर रो। अपर रो से हमें क्या सीखना है? अपर रो में हमें सीखना है QWERT POIUY। तो हम इस प्रकार फिंगर रखेंगे और जो फोर्थ फिंगर है आपका देखिए दोनों वर्ड पे जाएगा, आर और टी दोनों पे, और ये जो फिंगर है यू पर और वाई पर। तो हम टाइप कर रहे हैं QWERT POIUY। इस तरह टाइप करिए QWERT, अंगूठा स्पेस की पे रखिए, POIUY QWERT POIUY। और देखिए मन मन में आप लोग जैसे कभी भी कुछ काम कर रहे हैं तो मन में फिंगर पर वर्ड याद करते रहिए। तो आपको जैसे अगर फिंगर पर वर्ड याद हो जाएगा तो आपकी टाइपिंग फास्ट होगी। जैसे QWERT हम याद करते रहेंगे, इसमें हमारा QWER और T इसी पर है, फिर इस पर POIU और Y, ऐसे ही ASDFG और जैसे सेमीकोलन LKJH हो रहा है और अंगूठा क्या है? स्पेस के लिए है। तो ऐसे ही इस पर भी करेंगे QWERT स्पेस POIUY स्पेस QWERT POIUY। ये अपना मन में वर्ड बोलते रहिए। हम आपको इसलिए बोल रहे हैं कि आप सुन सके कि हम इसको बोल बोल के रिपीट करवा रहे हैं आपको। QWERT POIUY ऐसे करके आप वर्ड रिपीट करिएगा तो आपको वर्ड याद हो जाएगा। और आपको देखिए हम पूरा टाइपिंग बताएंगे, इंग्लिश टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग में कृतिदेव भी बताएंगे और मंगल फॉन्ट भी बताएंगे। इस तरह हम ये वर्ड कर लिए, इस तरह कर लेंगे। इसको भी आप 2 घंटे तक एकदम टाइप करते रहिए कि फिंगर पर वर्ड याद हो जाए। डेली आप 2 घंटा समय दीजिए टाइपिंग के लिए। अगर आपको अपनी टाइपिंग में स्पीड लाना है तो आप 2 घंटा समय दीजिए टाइपिंग के लिए कीबोर्ड पर। देखिए आपके पास अगर लैपटॉप नहीं है तभी भी अपने मोबाइल में आप एक OTG ले लीजिए और OTG से अपने कीबोर्ड एक खरीद लीजिए USB, और मोबाइल लगाकर आप उस पर भी टाइप कर सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि आपके पास लैपटॉप है तभी आप टाइप कर पाएंगे। आप एंड्रॉयड मोबाइल है तो OTG लेकर USB कीबोर्ड ले लीजिए, 250-300 का मिल जाएगा, और फिर आप अपना टाइपिंग सीखते रहिए। आप मोबाइल में भी टाइपिंग कर सकते हैं। ऑफिस डाउनलोड कर लीजिए और उसमें वर्ड खोलकर आप टाइप करते रहिए। तो ये देखिए हमारा हो गया आज तीसरा दिन का QWERT POIUY। तो आज हम क्या सीखे हैं? अपर रो से सीखे हैं QWERT और इस पर POIUY। तो आपको अगर ये चीज़ याद हो गया हो तो कमेंट में बॉक्स में भी बताइएगा कि किसको किसको याद हो गया है। हो गया तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।